I know the hear word. I get coconut head. I get big ear. But I know the hear word. हेलो दोस्तों, आप भी अपने वीडियो में ये साउंड इफेक्ट यूज करना चाहते हैं जिससे आपकी वीडियो में और इंटरेस्टिंग बनेगा और जिससे लोग और पसंद करेंगे, तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए एंड वीडियो पूरा लास्ट तक वॉच कीजिए। दोस्तों, ये साउंड इफेक्ट आप अलग अलग, जैसे फनी हो गया, क्लैप हो गया, आप फाइट भी करते हैं, जैसे ये ब्लॉग चैनल पर और कोई कॉमेडी चैनल्स पर जो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं उस चैनल पर ज़्यादा ये यूज़ किया जाता है, जिससे और उनको वीडियो और इंटरेस्टिंग बनता है, जिससे लोग और पसंद करते हैं। और ये साउंड को यूज करने पर कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आता है। एक नॉन कॉपीराइट स्ट्राइक ये साउंड इफेक्ट है जो आप इस वीडियो में देखेंगे कैसे डाउनलोड करके यूज किया जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक आपको देखिएगा। इसमें सिंपली सर्च करना है और चलिए मोबाइल चलते स्क्रीन पर। नाइजीरिया साउंड इफेक्ट, ऊपर ही आ जाएगा। आप क्लिक करेंगे सबसे ऊपर वाला नाइजीरिया साउंड इफेक्ट, ये इमोजी वाला होगा। आप उसको डायरेक्ट ऑन करेंगे, यही वाला है सीधा। हम पहले से डाउनलोड कर रखे और मेरे ओपन दिखाएगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसी में 100 लमसम 100 के आसपास तो म्यूजिक इफेक्ट रहेगा, साउंड इफेक्ट, फन इफेक्ट। ओपन दिखा रहा है, मेरा इंटरनेट स्लो चल रहा है। देखिए ये सब साउंड इफेक्ट है, बनाते हैं या कुछ वीडियो बनाते हैं, मतलब वीडियो को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ये सब यूज किया जाता है। अब बहुत से कॉमेडी देखे होंगे, नहीं तो ये क्या बोलते हैं, ब्लॉग वीडियो देखे होंगे, उसमें भी कभी कभी यूज होता है। क्लिप का ये मारने वाला है, थप्पड़ मारने वाला, पंच। अब सिंपली आप यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, डिसमिस पे नहीं करने के बाद डाउनलोड क्लिक करेंगे और सक्सेसफुल, डाउनलोड सक्सेसफुल हो गया है। वो आपका म्यूजिक वाला फोल्डर में चला जाएगा। आप वहाँ सिंपली अपने काइन मास्टर में वीडियो में आप यूज कर सकते हैं, काइन मास्टर एडिट करके। और भी देखिए इसमें बहुत सारे हैं, मेमोरी सकते हैं। पंचल दिखाई हॉर्न वाला है, बाइक हॉर्न, ये फनी वाला है। ये आप जो भी आपको अपने पसंद से आप जो यूज करना चाहते हैं इफेक्ट, आप डाउनलोड आराम से यूज कर सकते वीडियो में अपने लिए। बस इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।